हेलो दोस्तों, हमारे पास सैमसंग का एक स्मार्ट टीवी 32 इंच का आया है। इसमें प्रॉब्लम साउंड का है। मैं इसमें पावर दे के देखता हूँ कि आखिर इसमें प्रॉब्लम क्या है। मैंने इसमें स्विच ऑन कर दिया, देखिए इंडिकेटर जल गया, यहाँ स्मार्ट टीवी लिखा हुआ आ गया। काफ़ी ज़्यादा डस्टी है, मैं इसे क्लीन करूँगा, पर मैं प्रॉब्लम जो है उसको पहले शूट आउट करूँगा, तब इसे क्लीन करूँगा। डिस्प्ले काफ़ी गंदा है, ये देखिए नीचे लिखा हुआ आ गया। हाँ, अब मैं इसका वीडियो चला के आपको दिखाता हूँ। देखिए एवी मोड में मैंने कर दिया, इसमें आ गया पिक्चर, पर साउंड का देखिए यहाँ साउंड भी आया दिए 100, लेकिन आया नहीं है। तो मैं इसका सेटिंग में जाता हूँ। सेटिंग में गया, सेकंड ऑप्शन में आया साउंड में। यहाँ पर मैंने देखा, ये देखिए साउंड आउटपुट टीवी स्पीकर, इसको ओके किया मैंने। ये देखिए यहाँ इंडिकेट कर रहा है टीवी स्पीकर, पर साउंड नहीं आ रहा है। मैं इसे अभी खोल करके चेक करके देखता हूँ कि आखिर इसमें प्रॉब्लम क्या है, क्यों ये साउंड नहीं आ रहा है। ओके दोस्तों, जैसे कि दोस्तों मैंने इसको ओपन कर लिया हूँ। ओपन करने के बाद मैं इसे मेजरमेंट किया, तो हमारा यहाँ वोल्टेज मैंने देखा, ये 12 वोल्ट यहाँ प्रेजेंट है, यहाँ वोल्टेज प्रेजेंट है 1.2, ये भी प्रेजेंट में है 3.3, ये सारा वोल्टेज जो है इसमें प्रेजेंट मिला मुझे। ये दो ऑडियो आईसी इसमें लगा हुआ है, एक स्पीकर का है, एक ट्विटर का है, तो दोनों में सेम ही वोल्टेज मिल रहा मुझे। एक यहाँ 12 वोल्ट यहाँ प्रेजेंट है, वन पॉइंट थ्री, 3.3, 1.6। तो ये दो वोल्टेज इसमें हमारा जो भी आना चाहिए ऑडियो में सिग्नल्स वोल्टेज सब मुझे मिल रहा है। लेकिन इसमें साउंड का जो इशू है उसको मैं शूट आउट करने के लिए इसे ऑफ कर देता हूँ। ये जो आईसी का जो लेग्स है, इस लेग्स को एक बार रीसोल्डिंग मारूंगा, और मारने के बाद मैं इसे देखूंगा कि इसमें क्या हो रहा है, क्योंकि बहुत सारा ऐसा होता है कि मॉइस्चर के कारण भी आईसी वर्क नहीं करता है। तो मैं अभी इसमें पहले आईसी को जो पिन है उस पिन को सोल्डरिंग करूंगा, बढ़िया से उसको हीट करूंगा। उसके बाद करने के बाद मैं चेक करके देखता हूं कि हमारा साउंड आ रहा है या नहीं आ रहा है। अगर नहीं आता है तो फिर मैं कुछ और फंडा अपनाऊंगा। ओके दोस्तों, आप वीडियो में बने रहें। दोस्तों मैंने इसमें ब्लोअर मशीन से इसको हीट किया, सोल्डरिंग मारा हीट करके, और मैं अभी थोड़ा सा थिनर से इसको क्लीन कर लूँगा हल्का सा, ताकि जो पेस्ट उस्ट लगा हुआ होगा वो साफ़ हो जाए। उसके बाद मैं इसमें पावर दे करके देखता हूँ कि इसमें मेरा क्या हुआ। ये क्लीन करना बहुत ज़रूरी है। आप वीडियो में बने रहें। आप देखिए मैं जैसा काम करता हूँ वैसे ही वीडियो पेश करता हूँ। मैंने इसमें पावर दे दिया।
When my room reflects my personality, why not my bedsheet too? हमारा टीवी चालू हो चुका है। It's my signature style. जब मां सरयू के घाटों को दिव्य दीपमालाओं से सजाया जाए, दीपों की असंख्य ज्योतियां जब अवधपुरी सजाए, वो दीपोत्सव है। जब श्री राम की जय से संपूर्ण अयोध्या धाम गुंजित हो उठे और हर मन मंत्रमुग्ध हो जाए, वो दीपोत्सव है। 2017 से शुरू हुआ दीपोत्सव हर साल एक नया कीर्तिमान कर रहा है। विकास पथ पर अग्रसर योगी सरकार जहां एक तरफ अयोध्या को आधुनिक बना रही है, वहीं देखिए अभी भी साउंड आउटपुट टीवी स्पीकर में है। मैं इसे ओके करता हूँ। देखिए टीवी स्पीकर मोड में ही है। ये तभी भी टीवी स्पीकर मोड में ही था, अभी भी टीवी स्पीकर मोड में ही है। लेकिन इसका हमें प्रॉब्लम क्या मिला दोस्तों कि हमें इसका आईसी का जो पिन होता है, वो पिन जो है हमारा आईसी का जो लेग था वो मॉइस्चर था, इस कारण से हमारा ऑडियो नहीं आ रहा था। तो बहुत सारे टेक्नीशियन भाई क्या करते हैं, इसको ना देख करके ही आईसी रिमूव कर देते हैं। तो रिमूव मत कीजिए, पहले अच्छी तरह से बढ़िया से वोल्टेज मेजरमेंट कीजिए, उसके बाद इसको रिसोल्डरिंग मारिए। हो सकता है आपका सेट चालू हो जाए, क्योंकि एक बार आप उसको निकाल देंगे तो दोबारा लगाने में संभव होता नहीं है। क्योंकि ये आईसी आप देख रहे हैं चारों तरफ से इसका पिन दिया हुआ है, बारीक पिन है। ये पिन एक बार निकालने के बाद दोबारा फिर लगाना संभव होता नहीं है। बहुत सारे भाई लोग कर लेते हैं, जो जानते हैं उसके लिए बहुत बढ़िया बात है। पर हम तो यही बोलेंगे पहले वोल्टेज मेजरमेंट कीजिए, उसके बाद एक बार रीसोल्डरिंग मारिए, शायद हो सकता है आपका ये आ जाए। क्योंकि ये प्रॉब्लम मेरे साथ फर्स्ट टाइम आया है दोस्तों, इसीलिए मैं सोचा क्यों नहीं अपने सब्सक्राइबर को ये वीडियो में पेश कर दूँ। आगे आप लोग देख लीजिए, आपको कुछ अगर जानकारी नॉलेज मिल जाए तो मुझे बहुत खुशी होगी। ओके दोस्तों, बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।